बेरमो के करगली गेट गांधी चौक पर ट्रेड यूनियनों ने भरी हुंकार, न्यूनतम वेतन 26,000 रुपये करने और पुलिसिया कार्रवाई रोकने की मांग। केंद्रीय ट्रेड यूनियनों के आह्वान पर मंगलवार को करगली गेट गांधी चौक पर राष्ट्रीय मांग दिवस का आयोजन किया गया। संयुक्त मोर्चा के बैनर तले विभिन्न संगठनों के नेताओं ने एकजुट होकर केंद्र और राज्य सरकारों की श्रमिक विरोधी नीतियों के खिलाफ हुंकार भरी। सभा को संबोधित करते हुए एटक नेता लखन लाल महतो ने हरियाणा और उत्तर प्रदेश में हड़ताली मजदूरों पर हुई पुलिसिया कार्रवाई की तीखी निंदा की। उन्होंने इसे लोकतांत्रिक अधिकारों का हनन और कॉर्पोरेट आक्रमण करार दिया। संयुक्त मोर्चा प्रमुख मांगों में गिरफ्तार मजदूरों की बिना शर्त रिहाई और झूठे मुकदमे वापस लेना, न्यूनतम मासिक वेतन 26,000 रुपये सुनिश्चित करना, 8 घंटे का कार्य दिवस सख्ती से लागू करना, ईएसआई, पीएफ, बोनस और कार्यस्थल पर सुरक्षा की गारंटी करना आदि है। कार्यक्रम की अध्यक्षता इंटक नेता हरेंद्र कुमार सिंह और संचालन एटक के जवाहरलाल यादव ने किया। मौके पर एटक, इंटक, सीटू, एक्टू, जेसीएमयू और आरकोएमयू सहित विभिन्न यूनियनों के सैकड़ों कार्यकर्ता उपस्थित थे। नेताओं ने स्पष्ट किया कि जब तक मजदूरों को हक नहीं मिलता, ये संघर्ष जारी रहेगा।